गाइस आई एम एट पटना वाटरफॉल राइट नाउ। सबने बोला था यहाँ भीड़ नहीं होगी, बट यहाँ सच में बहुत भीड़ है। कल जिस हिडन वाटरफॉल पे मैं गई थी, वहाँ पे कोई सिंगल पर्सन भी नहीं था, कोई नहीं था। बट लुक एट दिस, नीचे धंस रहा है, यहाँ पे पत्थर बहुत सारे हैं। तो आपको और व्यूज दिखाती हूँ। मैं वैसे बहुत अच्छी लग रही हूँ, आई एम सो फीलिंग ऑब्सेस्ड राइट नाउ। और ऊपर से इस ड्रेस में ट्रैक करके आई